अक्सर हम पेट से गुड़गुड़ की आवाज को नजरअंदाज कर देते हैं, पर ध्यान रहे कई बार ये कुछ गंभीर बीमारियों का संकेत भी हो सकता है। आज मैं आपको उन बीमारियों के नाम बताऊंगी जिनका सीधा संबंध पेट की गुड़गुड़ से है। अगर किसी को गैस, कॉन्स्टिपेशन या इनडाइजेशन की समस्या है तो पेट से गुड़गुड़ की आवाज आ सकती है। आंत का कैंसर यानी कि कोलन कैंसर होने पर भी पेट से गुड़गुड़ की आवाज आ सकती है, क्योंकि कोलन कैंसर से डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम आती है। साथ ही कोलन कैंसर में पेट में दर्द भी हो सकता है। डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम होने या फिर डाइजेस्टिव जूस के प्रभावित होने पर भी पेट से गुड़गुड़ की आवाज आ सकती है। और लंबे समय तक खाली पेट रहने से भी कई बार पेट से गुड़गुड़ की आवाज आती है। दोस्तों, ऐसी समस्या को अवॉइड करने के लिए हेल्दी डाइट मेंटेन रखना बेहद जरूरी है। और अगर लंबे समय से ऐसी समस्या बनी हुई है तो डॉक्टर से जरूर सलाह लेनी चाहिए। बी अवेयर।